ये पीने का है। आप इसी को जो है आप इस्तेमाल करने के लिहाज से अलसी को नीम कोफ्ता करके शहद में मिक्स करके आप दिन में 3-4 मरतबा पिएंगे तो ये मुनफ़्फ़ी से बलगम का काम करती है, बलगम को निकालने का काम करती है, बलगम को तलीन करती है, बलगम को पतला करती है, रखीक करती है और इसको निकालती है। तो ये आप खांसी में, दम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खांसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नज़ला ज़ुकाम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ जब भी आपको बलगम ज़्यादा जमा हो जाए उस वक्त आप ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ आप इसको शहद के साथ इस्तेमाल करें। इस्तेमाल ये अंदरूनी इस्तेमाल, वो मैं बैरूनी इस्तेमाल बता रहा है या अंदरूनी इस्तेमाल बता रहा हूँ। हाँ, दिन में 3 से 4 मरतबा। जी क्वांटिटी 10 ग्राम मैक्सिमम, 7 से 10 ग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं।